पानी पट्टी क्या है, गोमूत्र पट्टी क्या है ना, फिर अग्निहोत्र पट्टी क्या है, ये सारे पट्टियां हैं। ठीक है। प्राकृतिक चिकित्सा में पकड़ लो कहीं पर आपको दर्द है, जी ठीक है, उदाहरण स्वरूप पकड़ लीजिए ये घुटना में दर्द है या यहाँ दर्द है, तो सबसे पहले क्या करिए, ऐसे लंबा कपड़ा लीजिए। ठीक है। जी अब ये थोड़ा बढ़िया से साफ सुथरा होना चाहिए। ठीक है। और साफ सुथरा करके इसको पानी में डालिए, अच्छा से निचोड़ लीजिए। जी अच्छा से निचोड़ने के बाद जो जगह में आपको एप्लीकेशन करना है, जी जिस जगह में इसका उपयोग करना है, जी उस जगह में इसको अच्छा से लपेट देना है। जी ठीक है। गीला कपड़ा, ये सूखा, आपको सीखने के लिए बता रहा हूँ, उल्टा सीधा नहीं करना। कितना भी दर्द है, रात को सो नहीं पा रहे जी या उसमें किसी प्रकार के समस्याएं हैं चर्म रोग जनित या पैर और हड्डी या मांस का, ये हो गया जी कपड़ा में। कपड़ा के ऊपर सूती कपड़ा रहेगा। सूती कपड़ा, हाँ, सूती कपड़ा के ऊपर ये देखिए ऊनी कपड़ा है, जी ऊनी। अगर ये नहीं है आपके पास तो आप शॉल का उपयोग कर सकते हैं, कंबल का उपयोग कर सकते हैं। ठीक है। इसको ऐसे लपेट लीजिए, ये हो गया आपका। ये भी गीला रहेगा। है नहीं नहीं नहीं, ऊपर का कंबल सूखा रहेगा। जी ठीक है। जी और इसको बांध दीजिए। इसका समय का अवधि 15 मिनट से लेके आधा घंटा तक, और बैठे रहना है, राम नाम या ईश्वर का नाम या ध्यान। देखोगे अंदर बड़ा भयंकर रिएक्शन चल रहा होगा, जो कि उस जगह में एक प्रकार के वातावरण सृष्टि करता है। जी ठीक है। जिसको कैसाकर्षण शक्ति भी कहा गया, उस प्रकार के उपयोग। एग्जैक्टली कैसाकर्षण नहीं है, आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ, साइंस स्टूडेंट के अनुसार जी कैपिलरी इफेक्ट जिसको कहा गया है। तो ये पानी ठंडा है, कम्बल गर्म है, शरीर में उत्ताप है, तीनों के बीच में एक ह्यूमस क्रिएट करना चालू करेगा। जब आप प्रयोग करोगे एक बार, दो बार, तीन बार में ही, पट्टी देने से पूर्व एनिमा पक्का लेना चाहिए। कोई भी पट्टी दो, माटी पट्टी दो, पानी पट्टी दो, गोमूत्र पट्टी दो, नीम हल्दी का पट्टी दो, बिरही, उड़द और चावल का पट्टी होता है। ऐसे प्राकृतिक चिकित्सा में कई सारे पट्टी बताए गए। ठंडा पानी होना चाहिए। हाँ, ठंडा। अच्छा, ये जो पट्टी दोगे उससे पूर्व उस जगह में हाथ से नीचे के जगह में 15 मिनट का उष्म सेक, वो चाहे नमक में चाहे गर्म पानी में देना है। जैसे यहाँ मैंने पानी पट्टी दिया, पानी पट्टी देने से पूर्व इस जगह में जहाँ पे दर्द है, जहाँ दर्द है, यहाँ पर उष्ण सेक तो देना है, हॉट एंड कोल्ड का एप्लीकेशन करना है। तब ये प्राकृतिक चिकित्सा में ये पतले पानी पट्टी हो गई। ये सारे पट्टी ऐसे ही अलग अलग। अब ये देखो, छाती लपेट, चेस्ट के ऊपर आप छाती का दे सकते हो किसी रोगी को। छाती में अगर किसी प्रकार का है, किसी को ब्लॉकेज हो जाता है तो उसके कारण दर्द होती है। नहीं, ब्लॉकेज का अलग है। अभी देखो, किसी को आजमा का अटैक है, ठंडा है, कफ है, जी ठीक है, इधर आ जाओ। पहले ऐसे ही गीला कपड़ा को कर लीजिए, या जिसको हम लोग बोलते हैं उदा चादर लपेट। जी ठीक है। ये खास चेस्ट के लिए बना गया, देखो थोड़ा चौड़ा है। जी इसको भी पानी में गर्म करिए, थोड़ा इधर खड़ा हो जाए, और इसको यहाँ से ले लीजिए। ठीक है। जी और यहाँ इस प्रकार इसको लपेट के जी चेस्ट में, ठीक है। जी फिर इस कंबल को, ये इसका उपयोग अलग अलग चिकित्सा केंद्र में अलग अलग किया जाता है। जी ठीक है। ऊपर से भी लाया जाता है, गिरे नहीं बोल के। और ये रस्सी से स्ट्रेट भी बांध सकते हैं, या नीचे नहीं गिरेगा बोल के, ये देखो इसका क्रश देना है। गला में बांध सकते हैं। नहीं, गला में नहीं, गला में नहीं बांधना, ऐसे क्रश खाली गिरे नहीं करके। ठीक है। ये देख लीजिए पीछे से। ठीक है। जाओ, खोल लो। ये हो गया छाती छोड़ दो, चादर, गीला चादर लपेट, चेस्ट पैक। ठीक है। लेकिन इसमें गर्म सेक नहीं दिया जाता है। अजमा का बहुत अटैक है, सर्दी है, खांसी है, या लॉन्स में कंजुगेशन है, वो सांस ले नहीं पा रहा है, रुक रहा है, 5-10 मिनट में उसको आराम मिल जाए। पट्टी गर्म रहना चाहिए। नहीं, हाँ, ठंडा के एप्लीकेशन में गर्म करना पड़ेगा। गर्म पट्टी और गर्म के देखो, एप्लीकेशन। ये आप मेरे को मत पूछो, चाहे नहीं पूछना,
जब तक आप प्रैक्टिकल एप्लीकेशन और पढ़ाई नहीं करोगे इसके बारे में, अल्प विद्या भयंकरी हो जाएगा। भयंकरी। केवल जानकारी के लिए ये सब छोड़ रहे, नहीं तो ये सब सीक्रेसी पागलपन सबको नहीं बताते। जी जैसे वही हो गया, यूट्यूब देख के आंख में डालेगा वो और पुराना गोमूत्र फोड़ के आएगा। समझ में आ रहा है? जी हाँ, वो उल्टा सीधा काम नहीं होना चाहिए। जी। कट।